सुप्रभात। सुधा सक्सेना का आप सभी को सादर सप्रेम नमस्कार। मेरे अपने चैनल पर आप सबका हार्दिक स्वागत है। यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया उसे कर लें। आज होली है। आप सबको होली के पर्व की हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं। आइए आज हम अपनी भारतीय संस्कृति में पर्वों के पारंपरिक महत्व और उसकी आवश्यकता के अनुसार होली पर्व पर ही थोड़ी चर्चा करते हैं। होली का पर्व जो है वो रंग और संबंधों का समीकरण है। मानव संबंधों पर विजय प्राप्त करने के लिए जिस तरह कंप्यूटर के कीबोर्ड पर सधी उंगलियां चलानी पड़ती हैं, उसी प्रकार व्यवहार नियंत्रित करना पड़ता है अपने जीवन में। और जीवन में अनेक प्रकार के व्यक्ति मिलते हैं, सबसे अलग अलग तरीके से पेश आना होता है। अतः इसके लिए बुनियादी परंपराएं तथा संस्कार आवश्यक हैं। जीवन पर्व की भांति तभी होता है जब वह सभी का समीकरण करता है। संसार की विविधता को अपनाना, समूह भाव से जीवन को सरल बनाना ही पर्व है। और इसी को इंगित करते हुए या इसी को प्रतिध्वनित करते हुए हमारी भारतीय परंपरा में वह पर्व है होली। होली का त्यौहार हमारी आत्म चेतना का सामाजिक विस्तार है, जो राग द्वेष से हमें ऊपर उठाता है। सामूहिक भाव मन में प्रसन्नता लाता है। होली मौज मस्ती और मनोरंजन का त्यौहार है। यह प्रेम और भाईचारे की भावना उत्पन्न करता है। कभी कभी किसी की कोई बात जब हम सीधे नहीं कह सकते तो हंसी मजाक के जरिए हम उसे इंगित करते हैं। अगर हम देखें तो होली पर जब हम कहते हैं बुरा न मानो होली है, उसका एक मतलब ये भी होता है कि जब हम हंसी मजाक करते हैं तो बहुत सारी बातें सामने वाले व्यक्ति के स्वभाव के अनुसार या उसको वो चीज़ पसंद आ जाएगी, वो उससे सीख ले लेगा या वह समझ लेगा। ऐसी कई भावनाओं के सम्मिश्रण से हम मजाक करते हैं, हंसी ठिठोली करते हैं और इस प्रकार से अपने संबंधों को, अपने मनों को हम हल्का करते हैं। यह पर्व बसंत का संदेशवाहक भी है। संगीत और रंग इसके प्रमुख अंग हैं। इनको उत्कर्ष तक पहुंचाने वाली प्रकृति इस समय रंग बिरंगे यौवन के साथ चरम अवस्था में होती है। होली का पर्व बसंत पंचमी से प्रारंभ हो जाता है। उस दिन प्रथम गुलाल उड़ाते हैं। रंगों का भी कुछ वैज्ञानिक कारण है, जैसे पृथ्वी तत्व बैंगनी और नारंगी रंग से द्योतित होता है। जल तत्व हरा और नीला रंग बताता है। अग्नि तत्व लाल और पीला बताता है और वायु तत्व बैंगनी रंग प्रदर्शित करता है। आकाश तत्व नीला रंग जो है वह बताता है। प्रायः ये होता है कि सफ़ेद रंग शरीर में महत्वाकांक्षा को, केसरिया या भगवा रंग बलिदान व त्याग को, लाल रंग उत्तेजना को, काला रंग चिंतन व रहस्य को उत्पन्न करता है। पीला रंग ताप उत्पन्न करता है। हरा रंग शरीर में सर्दी व गर्मी के संतुलन को बनाए रखने में सहायक होता है और नीला रंग मन को शांत और गंभीर बनाता है। लाल रंग जीवन में ऊर्जा और शक्ति का विशेष संचार करता है। इस प्रकार रंगों की ये वैज्ञानिक दुनिया है जिसे सनातन धर्म ने अपनाया और होली को पर्व के रूप में मान्यता देकर जनमानस में
उमंग और उत्साह को भरकर उसमें एकता घोलने का भरसक प्रयास किया और इसीलिए होली को प्रेम का प्रतीक माना गया है। मैत्री व प्रेम को एक सूत्र में पिरोने का संदेशवाहक होली पर्व वातावरण को महुआ की गंध की मादकता, पलाश और आम की मंजरियों की महक से चमत्कृत कर देता है। फागुन मास की निराली बसंती हवाओं में संस्कृति के परंपरागत परिधानों में आंतरिक प्रेमानुभूति सुसज्जित होकर चारों ओर मस्ती की भंग का आलम बिखेर देती हैं। फागुन मास में कृष्ण और राधा के मध्य प्रेम लीलाओं के आनंद का त्यौहार और होली प्रकृति के साथ जनमानस में सकारात्मकता और नवीन ऊर्जा का संचार करने वाला त्यौहार है। होली शीत ऋतु की विदाई और ग्रीष्म ऋतु के आगमन का सांकेतिक पर्व भी है। फागुन मास की निराली बासंती हवाओं में संस्कृति के परंपरागत परिधानों में आंतरिक प्रेमानुभूति सुसज्जित होकर चारों ओर मस्ती की भंग का आलम बिखेरती है, जिससे दुख दर्द भूलकर लोग रंगों में डूब जाते हैं। फागुन मास में कृष्ण और राधा के मध्य होने वाली प्रेम लीलाओं के आनंद का त्यौहार होली प्रकृति के साथ जनमानस में सकारात्मकता और नवीन ऊर्जा का संचार करने वाला त्यौहार है। यकीनन होली के इस माहौल में मन थोड़ा बौरा जाता है। नायक नायिका के बीच बढ़ रही इसी उत्तेजना, उत्कंठा और चटपटाहट को हिंदी के कई रचनाधर्मी कवियों ने अपनी रचनाओं में ढाला है और वो वाकई अद्भुत है। अनुराग और प्रीति के त्यौहार होली का भक्तिकालीन और रीतिकालीन काव्य में सृजनधर्मी रचना प्रेमियों ने बखूबी से चित्रण करा है। विरहिणी के भाव भी कवियों ने होली पर्व के माध्यम से वर्णित किए हैं। एक छोटी सी कविता मैं आपको सुनाना चाह रही हूँ। ये कैसी विरही होली, आती याद छवि तुम्हारी, इठलाती भल खाती, भीगे भीगे तन मन से तुम भर पिचकारी रंग उड़ाती, सबको खूब रिझाती आती, सबको गले लगाती, आती जब जब पास मेरे न जाने क्यों रुक जाती, ना ही कोई रंग लगाया ना ही कोई ठिठोली, ये कैसी विरही होली। इस प्रकार के अनेक आपको सुंदर सुंदर कविताएं होली से संबंधित अपने साहित्य में मिल जाएंगी। तो आइए पुनः आप सबको होली की हार्दिक बधाइयाँ और शुभकामनाएं। आज खूब रंग खेलिए और मस्त रहिए, खुश रहिए। धन्यवाद।